तो हेलो गाइज आज मुझे खंडाधार जलप्रपात जोटा कि आम सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट लणीपड़ा पाखे अच्छी। तो ये मुझे भीतर को आम टोटाल फैमिली आज आसीचु आपन को देखा भितर कौन कौन चलती चलतु एंट्री गेट रे भीतर को जीवे पुणी एमती पशिकी कौन कर चल जीवा माँ भीतर को एंटर करुच। हेलो हेलो हाँ ए पहुँचलु जाऊँ भीतर को। अभी अंदर जा रहा हूँ मैं। उस टाइम उड़िया में थोड़ा बात कर दिया, अभी हिंदी में बात कर रहे हैं। तो फिर अंदर का व्यू तो ऐसे ही है। जा रहे हैं सब अंदर, तो अपना सेल्फी लेने में व्यस्त है। ये तो मम्मी तो चबा रही है अपना। पापा आगे आगे जा रहे हैं। बहुत मस्त सीन है। ऐसे हम लोग जा रहे हैं, देखिए इधर आगे जाएंगे, फिर वाटरफॉल का सना नज़ारा दिखाएंगे। एटा तो थिला नहीं किंतु एटा बना है पर यहीटा भी तो थिला नहीं। मस्त नज़ारा दिख रहा है। इससे आप लोग अंदर आइएगा। पापा आ रहे हैं। बढ़िया है। बहुत अच्छा लग रहा है देख के, बहुत मस्त आ रहा है। अरे मम्मी इधर है, मम्मी मेरा ब्लॉगर है मेरे घर में। तो अभी हम लोग अंदर जा रहे हैं। फिर अभी मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ अंदर का व्यू। चल ऊपर को जीवा पूरा चल। हाँ सही है सीधा। अभी हम लोग ऊपर जा रहे हैं, ऊपर का व्यू देखेंगे। ये है छोटकी। कौन छोटकी? तू मेरी बहन छोटकी। नहीं मैं बड़ी हूँ। पानी गिर रहा है, धीरे धीरे अभी ऊपर चढ़ेंगे। औरत बहुत खराब है। जाओ छी पिकनिक टाइम नहीं है ना, इसलिए भीड़ थोड़ा कम है। हम लोग आराम से जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। फिर आगे का वीडियो आप लोग को दिखा रहे हैं। तो अभी जा रहे ऊपर। यह है सीढ़ी सब, यहीं से करके आप इधर से आइएगा, फिर इधर से चढ़ना पड़ेगा। तो चेहरा देखे ही देखिए। तो अभी चढ़ेंगे ऊपर।
दे दी थी भगवान। हाँ तो चलो चलो हेलो थैंक यू बुलवा पाई आसची खंडाधार देख नहीं पूरा घर को आसती सबू जाइए फैमिली धीरे धीरे चढ़ते चढ़ते अभी ऊपर तक पहुँचे हैं। वीडियो कॉल ही फोन फिर आगे में यहाँ पे एक तो मंदिर है, पापा मम्मी तो नीचे है, हम दोनों ही ऊपर आ गए हैं पहले। फिर अभी दिखाते हैं आप लोग को, यहाँ पे एक तो छोटा मोटा पत्थर के नीचे मंदिर टाइप का बनाया है। जय श्री कृष्णा। यहाँ पे ऐसे मंदिर टाइप का है। फिर देखिए यहाँ पे हनुमान जी। फिर अभी फिर से आगे चलेंगे, पहुँचने ही वाले हैं, थोड़ा दूर में पहुँचूँगा। फिर ऊपर पहुँच कर फिर से आपको दिखाता हूँ। अभी मैं पहुँचने वाला हूँ। यहाँ पे एक तो क्या झोपड़ी जैसा बना दिया है, कुछ काम का तो है नहीं। ऊपर जा रहे हैं, पूरा थक गए। ओहो तो बहुत थकान। हर टाइम बाइक में चलाता ना, पैर में चढ़। हाँ हाँ पैर में भी चढ़ जाएंगे, तेरे से तो ज़्यादा चढ़ जाएंगे। हाँ मेरे से ज़्यादा नहीं। तो ऊपर चलते हैं, पहुंचने वाला है। और देखो मेरे को बोल रही थी। थकान तो लग रहा है, बहुत ऊंचा है ना, 500 के आसपास सीढ़ी हो जाएगा। पूरा थक गया, अभी मैं भी बैठूंगा। ज़्यादा दूर नहीं है, पहुंचने ही वाले हैं। थोड़ा वेट, फिर दिखा रहे हैं आपको। अभी हम लोग पहुंचने वाले हैं, ऊपर में है। अभी बैक का सीन दिखा रहा हूँ, देखिए ये है नज़ारा। यहीं बैठ के आपको नज़ारा दिखाता हूँ। हम देखिए पहुँच गए ऊपर। पूरा थक गया, अगर बैठूँगा फिर निकलूँगा। बाकी नीचे टाइम जाने टाइम आपको वीडियो करके दिखाएंगे। वेलकम टू रियलिटी।
अभी आ गया हूँ पूरा ऊपर में, बहुत मुश्किल से पहुँचा हूँ यार। अभी आ गए हैं, फिर अभी थोड़ा देखिए, फिर आप लोग को हम लोग मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। तो अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।